ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਾਰਿਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁਖੀ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਰਾਜ ਕੀ ਵਾਰਸੀਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਉਹਨੂੰ ਖੰਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਗੇ ਰਾਜ ਦੀ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਮਰਤਪਾਲ ਦਾ ਵਕੀਲ ਸੀਗਾ ਰਾਤ ਦੇ ਖਾਲਸਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਮੈਨੇ ਬਾਹਾਂ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਥਾ ਕਿ तमाम ਜੋ ਜਨਤਾ ਹੈ ਉਹ ਨਵੇਦਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਵੀ ਨਵੇਦਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ जो लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं जून को पंजाब में उनको कंटेस्ट करें तो उससे ये मालूम पड़ जाएगा कि जो लोग हैं वो सरकार के इनके गिरफ्तारी के कदम के खिलाफ हैं और जो इन्होंने खालसा पंथ के खिलाफ फैसला किया पंजाब की सरकार ने उसके भी खिलाफ हैं तो भाई अमृतपाल सिंह खालसा ने मेरे निवेदन तो और जनता के निवेदन तो सिख संगत के निवेदन को जो है वो मान लिया मंजूर करके उन्होंने कहा कि वो खडूर साहब कॉन्स्टिटुएंसी है जो लोकसभा की जो अमृतसर के बदल में है और तरन तारण डिस्ट्रिक्ट में है तो वहां से अवश्य चुनाव लड़ेंगे कौन सी पार्टी से वो चुनाव लड़ रहे हैं वो आजाद उम्मीदवार के तौर पर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर चुनाव लड़ेंगे किसी पार्टी की ओर से चुनाव नहीं लड़ेंगे तो ये जो ये जो कंफर्मेशन है आपने जो अभी कहा है अभी जो खुलासा किया तो उसका जो पुष्टि है वो उनके जमृतपाल के मां जो है उन्होंने अभी तक नहीं किया उन्होंने बोला है कि पंजाब में भी बोला है कि अभी तक ये कन्फर्म नहीं है वो आके बात करेंगे उसके बाद होगा क्या ये सही है देखो जी मेरे को नहीं मालूम बजर कोटाले तो आ रहे हैं उनके पिता तरसेम सिंह और उनके चाचा सुरचैन सिंह उनकी मुलाकात कल तो है जब मेरे से बात कर दी तो कन्फर्म कर लें तो वो ठीक है मैंने जो कन्फर्मेशन थी वो भाई अमृतपाल सिंह खालसा से लेनी थी इनसे नहीं लेनी थी इन्होंने आगे उनसे कन्फर्म करना है तो कर लेंगे अमृतपाल सिंह जी ने आपको कोई अथॉरिटी दिया है लेटर लिख के दिया आपको ऑथोराइज किया क्या इस बारे में कोई ऐसा नहीं इसमें अथॉरिटी लेटर की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि जो नॉमिनेशन नामांकन पत्र जो दाखिल करने हैं उस उसपे इनके दस्तखत होंगे और इनके पास है डीसी ने जो डीसी के पास जाकर वो वो ऑथ ली जाएगी तो उसमें कोई तो अथॉरिटी लेटर इश्यू ही नहीं किया जा सकता किस तरह से आप ये नॉमिनेशन प्रक्रिया होगी आगे क्या नॉमिनेशन फाइल करेंगे और कैसे जेल के अंदर से करेंगे वो तो ये हमारे जो है हाईसेक्स लीडरों ने और लीडरों ने बहुत चुनाव लड़े हैं जेल के अंदर से और जेल के अंदर से विजय हासिल करते रहे हैं जेल से लड़ते रहे हैं तो ये आप नॉमिनेशन कब तक फाइल करेंगे ये नॉमिनेशन सात मई से चौदह मई तक जो है वो दाखिल किए जा सकते हैं उससे पहले तो सात मई से पहले तो किए नहीं जा सकते तो खदूर साहिब जो है कॉन्स्टिट्यूंसी इसमें आपको कौन कौन से कन, और बाकी कैंडिडेट है आपके इसके बारे में क्या जानकारी है नहीं कैंडिडेट देखो ये एक मन्ना है वो बीजेपी का कैंडिडेट है एक क्या कहते हैं श्रोमणी अकाली दल अमृतसर का कैंडिडेट है हरपाल सिंह बलेर और कांग्रेस ने अभी अपना कैंडिडेट जो ऐलान नहीं किया और लालजीत सिंह भुलर जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है पंजाब का वो आम पार्टी की ओर से वहां से कैंडिडेट है तो क्या लगता है इनके जीतने की जो आप क्या कह सकते हैं उम्मीद देखो ये थंपिंग मेजॉरिटी से जीतेंगे अनप्रेसीडेंटेड मेजॉरिटी होगी ऐसी मेजॉरिटी होगी कि बाकी सभी दादी की हम अमृतपाल दे वकील राजदेव सिंह खालसा ने कहता कि वो डीसी द प्रोविजन के कानूनी प्रक्रिया अनुसार ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਅਮਰਤਪਾਲ ਖੰਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੇਗਾ